सीपी अकेडमी अर्थात चाणक्य पीसीएस अकेडमी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे की तैयारी करने वाले या बैंकिंग की तैयारी करने वाले उन दोस्तों की जो चाहते हैं कि उन्हें निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाए, यानी कि उन्हें निःशुल्क पढ़ाया जाए, इसके बारे में उनको ट्रेनिंग दी जाए बाकायदा। तो इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो के साथ पूरा बने रहिए। यहाँ देखिए कि ये पटना समाहरणालय कल्याण शाखा प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र का यह जो है दिया गया है, ठीक है। और अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग के द्वारा इसे निकाला गया है। तो निश्चित रूप से आप समझ गए होंगे कि यह जो व्यवस्था है यह केवल अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए ही है, बाकी के लिए अभी इसमें कोई व्यवस्था नहीं है। तो अगर आप चाहें तो यहाँ से क्विट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको देख भी सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ सारी जानकारी दी गई। अनुसूचित जाति के स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं के लिए बैंकिंग या रेलवे में चयनित होने के लिए परीक्षा पूर्व निःशुल्क प्रशिक्षण है। तो आवेदन पत्र का आमंत्रण। कोर्स की अवधि जुलाई 2019 से नवंबर 2019 तक होगी। जुलाई 2019 से नवंबर 2019 तक कोर्स की अवधि होगी। तो आज के इस वीडियो में हम पूरी प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे कि आखिर इसका पात्रता क्या है, इसके लिए क्या प्रोसेस है, क्या क्या करना है। तो इन सारे मुद्दों पे हम बात करेंगे। उससे पहले गुजारिश है, अगर आप हमारे वीडियो पर चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का जो वहाँ घंटी होगा उसे दबा दीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि यहाँ जितने भी वीडियो हम डालें उसका नोटिफिकेशन आपको पहुँच जाए। दूसरी बात कि अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न हो, किसी भी तरह की उत्तर चाहते हो आप हमसे, तो आप निश्चित रूप से कमेंट कीजिए और हम कोशिश करेंगे कि आपके प्रश्नों का उत्तर दिया जाए। दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं कि राज्य सरकार द्वारा अनुसूचित जाति के छात्र छात्राओं को विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी हेतु प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र पटना विश्वविद्यालय पटना में संचालित है। वर्तमान वित्तीय वर्ष 2019-20 में क्रमशः बैंकिंग एवं रेलवे, माफी चाहूँगा थोड़ा दिक्कत है, कोर्स में 60 आसन कुल 120 सीट हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया, यानी कि सीट की संख्या केवल 120 है, यह आप ध्यान रखिएगा। उपलब्धता के आधार पर छात्रों एवं दिव्यांगों को कम से कम 35% एवं 3% की वरीयता दी जाएगी। यानी कि आप समझ गए होंगे कि छात्राओं के लिए, महिला के लिए 35% आरक्षण और दिव्यांग के लिए 3% के आरक्षण की व्यवस्था की गई है। अब पात्रता क्या है, इसके लिए देख लें कि बिहार राज्य के निवासी हों, अनुसूचित जाति के सदस्य हों, अभिभावक की वार्षिक आय 2.5 लाख रुपया से कम हो और स्नातक उत्तीर्ण हो। प्रशिक्षण की अवधि 5 माह है, ठीक है। आवेदन कैसे करें, तो आवेदन पत्र का निम्नांकित विहित प्रारूप, यानी कि जन्म तिथि, शैक्षणिक योग्यता, जाति, आय एवं आवास प्रमाण पत्र के साथ स्वपता युक्त लिफाफा, 40 रुपया के डाक टिकट एवं 3 फोटो संलग्न कर निदेशक प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र प्रथम तल न्यू ब्लॉक स्नातकोत्तर रसायन शास्त्र विभाग साइंस कॉलेज परिसर पटना विश्वविद्यालय पटना 5 को डाक या स्पीड पोस्ट द्वारा समर्पित कर सकते हैं। विद्यार्थी स्वयं भी संबंधित केंद्र के कार्यालय में आवेदन पत्र जमा कर सकते हैं, ठीक है। आवेदन पत्र का प्रारूप ये दिया हुआ है कि उसमें आप लिखिएगा कि आवेदक का आपका नाम, पिता या पति का नाम, जन्मतिथि, कोटि, जाति, शैक्षणिक योग्यता, अस्थायी पता, पत्राचार का पता, परिवार की वार्षिक आय अद्यतन 6 माह से पूर्व का न हो, ठीक है। किसी प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित होने का विवरण यदि हो तो मोबाइल नंबर, 3 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ सहित स्नातक अंक प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र की छाया प्रति आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना आवश्यक है, ठीक है। छात्रवृत्ति राज्य सरकार द्वारा आवंटन प्राप्त होने पर एवं वर्ग में 75% उपस्थिति रहने पर स्थानीय छात्रों को सरकार के निर्देशानुसार 1500 रुपये प्रति माह एवं बाहरी छात्रों को 3000 रुपये प्रति माह की दर से छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। कृपया मुख्यालय में आवेदन न करें। आवेदन की अंतिम तिथि जो है वह प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र पटना में आवेदन पत्र समर्पित करने की अंतिम तिथि विज्ञापन प्रकाशित होने के उपरांत 15वें दिन तक होगी। परीक्षा की संभावित तिथि विज्ञापन प्रकाशित होने के 30वें दिन होगी। प्रशिक्षण की संभावित तिथि जुलाई के प्रथम सप्ताह में। प्रशिक्षण व परीक्षा शुल्क निःशुल्क है, ठीक है। प्रशिक्षण व नामांकन संबंधी विशेष जानकारी है निदेशक प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र पटना, दूरभाष संख्या 061226700094 या जिला कल्याण पदाधिकारी पटना से संपर्क प्राप्त किया जा सकता है। तो ये पूरी जानकारी थी। आपको, मुझे लगता है कि मैंने आपको जानकारी दे दी है। फिर भी आपको मन में कोई प्रश्न हो तो निश्चित रूप से कमेंट कीजिएगा।
अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।